अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम आ चुके हैं वीआरएफ तोशिबा वीआरएफ की मशीन में। इसमें आज कंप्रेसर रिप्लेस करना है। इसका कंप्रेसर नंबर 2 डिफेक्टिव हो चुका है। ये टॉप डिस्चार्ज की मशीन है, 10 HP का मशीन है। इसका एक कंप्रेसर फेलियर हो चुका है। तो आज ये हमारे साथी है शरीफुल्ला भाई, ये काफ़ी मेहनती लड़के हैं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हमारी टीम कंप्रेसर रिप्लेस करने के लिए आई हुई है। ये तोशिबा का वीआरएफ है, 10 HP का टॉप डिस्चार्ज मशीन